अगर अपनी बेहतरी चाहते हो खान तो गायब हो जाओ, हर मंजर से गुम हो जाओ, खो जाओ, किसी को पता ही ना चले कि यहाँ पे कभी कोई इंसान भी हुआ करता था। छोड़ दो वो रिश्ते जो तुम्हें नुकसान पहुंचा रहे हैं। अगर तुम्हारी तन्हाई किसी मकसद पे हुई तो वो तुम्हारी कमजोरी नहीं तुम्हारी ताकत बनेगी। तुम खामोशी से मेहनत करो, वक्त शोर मचाएगा। जिस दिन तुमने खुद को खुद खड़ा करना सीख लिया ना खान, फिर किसी सहारे की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अपना कोई नहीं होता, अपना सिर्फ और सिर्फ वक्त होता है। जब वक्त अच्छा हुआ तो गैर भी अपने हो जाएंगे, और अगर वक्त बुरा हुआ तो अपने भी गैरों की सफ में खड़े हुए नजर आएंगे।